ओके, अभी ये जो हमारे सामने आप इंटरफेस देख रहे हैं वो ऑडासिटी का इंटरफेस है और इसमें मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि अपना जो भी रिकॉर्डिंग करते हैं उसमें जो बैकग्राउंड में जो नॉइज़ होता है उसको किस हिसाब से कम किया जाएगा। यह एक सैम्पल ऑडियो रिकॉर्डिंग है जिससे कि ठीक है, इसको प्ले करके देखेंगे कि रूम में कितना नॉइज़ है फिर किस हिसाब से ये चल रहा है। यह एक सैम्पल ऑडियो रिकॉर्डिंग है। अच्छा, तो आप देख सकते हैं कि इसमें कितना सारा नॉइज़ अभी आपको सुनाई दे रहा है और इसको हम एडिट करके देखते हैं कि कैसे एडिट करना है। तो सबसे पहले तो जो हम लोगों का इसको जूम करते हैं तो देखेंगे तो ये पार्ट जो है प्ले करके ये हमारा नॉइज़ का पार्ट है, जिसमें इसको क्या करना है कि आप को इफ़ेक्ट में जाके और नॉइज़ रिमूवल में जाके नॉइज़ रिडक्शन पे गेट नॉइज़ प्रोफाइल पे क्लिक करना। फिर सारा जो आपके ऑडियो फाइल होगी, जितना सारा ऑडियो फाइल है तो आपको उसको सेलेक्ट करना है या फिर कंट्रोल ए करके सेलेक्ट कर लेंगे अगर जो विंडोज में चला रहे हैं तो सेलेक्ट करने के बाद से फिर इफेक्ट में जाके और नॉइज़ रिमूवल में जाके नॉइज़ रिडक्शन पर क्लिक करके सिंपली ओके कर देना है। अभी आप देखेंगे कि आपका नॉइज़ पहले से काफ़ी कम हो चुका होगा। यह एक सैम्पल ऑडियो रिकॉर्डिंग है जिससे कि तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा जो बचा हुआ है तो यही प्रक्रिया फिर से अप्लाई कर सकते हैं जिससे कि आपका जो बचा खुचा जो नॉइज़ है वो कम हो जाए। ठीक है, तो हम ये प्रक्रिया फिर दोबारा दोहरा के और उसके बाद से नॉइज़ जो है यहाँ से पूरी तरह से आप देख भी सकते हैं हटा दिया है। अब फिर से प्ले करके देखेंगे तो यह एक सैम्पल ऑडियो रिकॉर्डिंग है जिससे कि आप देख सकते हैं कि पहले आवाज़ और अब की आवाज़ में काफ़ी डिफरेंट मालूम हो रहा होगा।